ਹੈਲੋ, ਅਸਲਾਮ ਵਾਲੇਕੁਮ, ਖੁਸ਼ ਆਮਦੇਦ ਜੀ, ਆਇਆਂ ਨੂੰ ਬਖੈਰ, ਅਗਲੇ ਆਲੇ ਮਸਲਮ ਰਬਾ, ਐਵੇਂ ਐਵੇਂ। کوئی تبدیلی لے کر نہیں آئے ہو تو ہم اس تبدیلی کے ساتھ ایک مرتبہ پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہو چکے ہیں۔ معزز خواتین و حضرات، خوش آمدید جی، آئینو بخیر، اگلے عالم سلام مرحبا۔ میرے نام اسمی ہروان، کمنگ ٹو یو لائیو آل دی وے فرام ٹورنٹو سٹی آف کینیڈا، اور میں اکیلا نہیں ہوں، میرے ساتھ میری گوز، لوگوں نے نا ہمارے بریک اپ کی خبریں پھیلا دی تھی، لوگوں نے سوچا کہ ہم جو ہیں وہ اب ایک ساتھ نہیں رہے ہیں، لیکن یہ ہمارا جو اٹوٹ بندھن ہے بندیا، یہ نہیں ٹوٹ سکتا، اور ہم لوگ جو ہے اسی طرح سے جو ہے وہ اس پروفیشنل ازدواجی زندگی میں بن چکے ہیں، اور اسی طرح سے ہم چلتے رہیں گے۔ کیا خیال ہے؟ میں آ گئی ہوں، مجھے تو پتا بھی نہیں چل رہا کہ میں آ گئی۔ السلام علیکم، السلام علیکم ایوریون، کیسے آپ؟ ٹھیک ٹھاک ہے۔ یہ رانا عمر کی وجہ سے ہم، یہ دیکھیں نا کتنا اس کی گوگلز میں سے ہم دیکھ رہے ہیں، گانے کے ڈانسنگ بھی دیکھ رہے ہیں ہم، چشمہ پا ساڈی فرمائش تے، ہاں نہیں کی سڑک پار کرا دا میں، تینوں کی سڑک پار کرا دوں۔ ایک تو بندیا کا ساڑھ آپ کو پتا ہے کہ ہمیشہ برقرار رہتا ہے، اور اس کو جو ہے وہ ہم بالکل دور نہیں کر سکتے، لیکن آئی ہوپ کہ جو دو ہفتے کی ہماری جو دوری تھی اس کی کوئی خاص وجہ نہیں تھی، اس کی جو سب سے خاص وجہ یہ تھی کہ بندیا بھی تھوڑی سی مصروف تھی اور ہم بھی تھوڑے سے مصروف تھے، تو ہم نے سوچا کہ آپ بھی مصروف ہی ہوں گے تھوڑے سے، تو ذرا اس مصروف ٹائم میں تھوڑا سا آپ کو بھی بریک چاہیے ہوگا، ہمیں بھی بریک چاہیے ہوگا، تو ہم اس بریک کے بعد اس بریک ڈانس کے ساتھ واپس آ چکے ہیں۔ ٹھیک ہے نا بندیا، ہمارا کوئی بریک اپ نہیں ہوا تھا، اوکے، اور ہم بریک نہیں ہوئے تھے، ہماری مصروفیات تھیں، ایک ہفتے میں مصروف تھی، ایک ہفتے میں جانا، نہیں ایک ہفتے میں مصروف تھی، ایک ہفتے میں پھر میں مصروف تھی، جی تم نے کہا تھا میں تو پہنچ ہی نہیں سکتا، آئی واز آلریڈی، اوکے، میں حالانکہ باہر تھی لیکن پھر آئی واز آلریڈی کہ میں باہر سے آؤں گی، ٹھیک ہے نا۔ اور آج ہمارا ٹاپک بھی ہے کبھی خوشی کبھی غم، تارا رم پم پم، اور دیکھیں میں بیسکلی آج چشمہ لگا کے اس وجہ سے بھی آیا ہوں، کیونکہ چشمہ لگانے سے نا آپ کو یہ نہیں پتا لگتا ہے بندہ کیمرے میں دیکھ رہا ہے کہیں اور دیکھ رہا ہے، ٹھیک ہے نا، لوگ بھی پلے کے چل رہے ہیں گے، تو میں بھی ایسا شو کرتا رہوں گا، اور ساتھ ساتھ کیونکہ یہ میں نے انڈور شو سٹارٹ کیا ہے، اور ابھی میں مائک جو ہے وہ بندیا کے حوالے کروں گا، اور اس کے بعد میں جو ہے وہ باہر جاؤں گا، اور پہلے میں آپ کو جب بھی باہر جائے گا نا میں آپ کو ایک اسٹوری سناؤں گی، ٹھیک ہے نا، اور یہ وہ بندہ جو مجھے بولتا رہتا تھا، آج اس نے میرے ساتھ کتنا بڑا ہینڈ کیا ہے، پچھلے دو گھنٹے سے ٹیگ کیا ہے مجھے، وشواس گھاٹ کر دیا میں نے بندیا کے ساتھ، ہے نا، بندیا جو ہے وہ بندیا جو ہے شدید صدمے سے دو چار ہے، اور یہ جو ہے وہ شدید صدمے سے جو ہے وہ چار پانچ بھی ہو سکتا ہو گئی ہو، لیکن باہر جی جب میں باہر جاؤں گا تو آپ بندیا کو ذرا کمپنی اپنی دیجیے گا، کیونکہ اس کو اکیلے میں سمجھ نہیں آتا، یہ چلی بن کے جو ہے ادھر ٹکرے مارتی رہتی ہے، تو اس کو جو ہے نا وہ کمپنی دینی ہے، تاکہ اس کو نا اب دو گھنٹے لیٹ جو ہم ہوئے نا آپ اندازہ کریں، دو گھنٹے میں نے پوری کوشش کر ڈالی کہ یہ سسٹم سے کنیکٹ ہو جائے، نہ جی نہ، بندیا کی جو ہٹ ہرامی ہے نا وہ سسٹم میں بھی نہیں آئی۔ میں آپ کو سناتی ہوں، تم جاؤ باہر جاؤ، میں یہ قصہ آپ کو سناتی ہوں۔ اس نے مجھے لاسٹ ویک کہا کہ بندیا نیکسٹ ویک، ہم نے کہا نیکسٹ ویک ہم شو ضرور کریں گے، میں کہا ہم ضرور کریں گے، ہمارا بہت بڑا ناغہ ہو گیا اور اس وجہ سے ہمیں اب اپنے پیاروں سے، اپنے آڈینس سے ملنا ہے، ٹھیک ہے، تو ہم نے سب طے کر لیا۔ اس نے کہا یار میں نے باہر جانا ہے، تو آپریٹ کر لے گی سسٹم؟ میں نے کہا نہیں، میں نے اس سیچرڈے کو کہیں باہر نہیں جانا، تو میں آپریٹ کر لوں گی سسٹم، ساری باتیں ہوگی۔ آج صاحب نے مجھے ایک عدد، وہ ہم لوگ کرتے ہیں ٹیم ویور کے ساتھ کنیکٹ کرتے تھے، اس کے سسٹم میں کنیکٹ ہو جاؤں، رائٹ، تو آج صاحب نے کیا کیا، آج صاحب نے مجھے ایک عدد پاسورڈ بھیجا، پاسورڈ بھیجنے کے بعد مجھے کہتے ہیں کنیکٹ ہو، میں نے کہا اوکے، میں کنیکٹ کرنے لگی، میں نے کہا یار میں پاگل ہوں، یہ پاسورڈ خراب ہے، کیا چکر ہے؟ بعد میں پتا چلا کہ میں نے اس کو ٹیکسٹ کیا، میں نے کہا رانا میں اٹس ناٹ ورکنگ، وہ کہہ رہا ہے کہ انویلڈ پاسورڈ، اچھا چل یہ میری آئیڈیا یہ ہے، تو اس سے چلی جاؤ آن لائن، ٹھیک ہے، اب میں وہ لگی ہوں ٹک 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 کرنے کرنے ٹک ٹک کرنے لگی، پھر مجھے ایک دم ایک میسج آیا کہ تم کیونکہ آئی پی ایس ایڈریس الگ ہے، میں یو کے سے کر رہی ہوں، تو تم پلیز اپنا ایک کوڈ ڈالو، میں کہا یار کوڈ بھیج، مجھے تو کوڈ نہیں آ رہا کوئی، میں کہا یار مجھے جب تک کوڈ نہیں بھیجے گا میں انٹر نہیں کر سکتی، اچھا چل تو ایسا کہ یہ کر لے، وہ بھی کر لیا کوڈ، پھر وہ بھی مانگ رہے ہیں، نہیں ہوا۔ اس کے بعد آ کے خلاصہ یہ ہوا کہ جناب نے مجھے جو ٹیم ویور کا پاسورڈ تھا وہی غلط بھیجا،
और ये गम हो गया, खुशी ये बात थी मुझे कि शुक्र इसी की गलती निकली, वरना इसने कहना बिंदिया तुम तो ये काम कर नहीं सकती, ठीक है ना। तो इस बात की खुशी थी और गम इस बात का था कि इतना टाइम हो गया। चलो थोड़े से मैसेजेस की तरफ, और वो गीता वर्मा कह रही है सलाम वालेकुम, अस्सलाम, आप तो बहुत देर से जाग रही है, खैरियत है, आप कहाँ चले, बहुत अच्छी बात है, आप बहुत बहुत शुक्रिया। उसके बाद बिनिश भट्ट कह रही है हमें, कितने टूट गया बिनिश भट्ट, हाँ बिनिश भट्ट कह रही है हमें हाय, हम कहते हैं हेलो हाउ आर यू, आप कैसी हैं, ठीक ठाक है। और उसके साथ एनिशा कह रही है कि आज आप कहाँ से आ गए इतने दिन बाद, बस इतने दिनों के बाद क्या कहानी सुनाए आज, हमने कहा हमें जरूर जाना है क्योंकि हमारे में वो कहते हैं ना वक्फा आ गया, वक्फा दूरियां डालता है, जब दूरियां आ जाती है तो फिर वो कनेक्शन जो कम हो जाता है, दैट्स व्हाट आई थिंक। और मोहम्मद शफकत कह रहे हैं अस्सलाम वालेकुम, वालेकुम अस्सलाम मोहम्मद शफकत, नाइस डीपी, एंड होपफुली आप ही की डीपी है ना, मैं तो चेक कर लूँ दोबारा से, हाँ आप ही की डीपी आई थिंक, यस। और आमना शायद कह रही है हाँ अस्सलाम वालेकुम एवरीबॉडी, वालेकुम अस्सलाम, कैसे हो आप, ठीक। तो आमना आपकी शिफ्ट कैसे चल रही है, मजे में चल रही है। और उसके साथ साथ आप कह रही हैं कि उमेर भाई आपका घोड़ा कैसा है, घोड़ा बिल्कुल ठीक है, नाटक थे उसके घर के काम ना करने के और छुट्टियां करने के, ओके एवं उसने ना एक छोटा सा बहाना लगाया था, दैट्स व्हाट आई थिंक, या ओके शुक्र, अभी याद नहीं बताने के लिए, अभी आएगा तो मेरी जो सारी बातें सुन रहे ना मुझे आके हम कुटेगा उसके ऊपर। अच्छा आप कह रही हो कि मोहम्मद शफकत कह रहे हैं कि क्या हाल है प्यारी बिंदिया, एंड दिल बनाया प्यारे अंकल उमर, अंकल उमर बिल्कुल ठीक ठाक है, मैं बिल्कुल ठीक हूँ, आप कैसे हो, ठीक हो, मजे में हो, गर्मी बहुत ज्यादा है लेकिन आप जा रहे तो इतनी गर्मी नहीं ना पड़ती, यू आर वेरी लकी, ठीक है। और अमर शायद कह रही है अवार्ड की मुबारक हो बिंदिया, थैंक यू वेरी मच, आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आप मुझे अवार्ड की मुबारकबाद दे रही है, बिंदिया को वैसे अवार्ड की मुबारक हो, थैंक यू। और इसके साथ हमारे साथ आए हैं सरदार शाहिद महमूद खान, कह राणा साहब एंड बिंदिया जी हाउ आर यू, ओ वी आर फाइन, राणा विल बी विद अस वेरी शॉर्टली, ही जस्ट वेंट आउटसाइड, वो बर्थडे पार्टी मना रहे, केक खाने गया है, उसके दोस्त का केक नहीं काटेगा वो जब तक अपने बच्चे का, या जब तक वो नहीं आएंगे तो बस वो वही मनाने गए। थैंक यू वेरी मच फॉर योर कमेंट्स एंड ऑल दैट। और बीनिश भट्ट जो है वो एलओएल कह रही है, अब ठीक है दैट्स गुड, अब हंसती रहे। और ये सारी कहानी थी, लेकिन आज मैं आपको एक बात बताती हूँ कि हम लोग हंसते मुस्कुराते बहुत रहते हैं, राइट, तो हंसते मुस्कुराने की एक नई जो है ना वो निकली है, और रोते भी हैं ऑब्वियसली, एक नई रिसर्च निकली है, वो रिसर्च ये है कि अगर आप 7 बजे से लेके 10 बजे के दरमियान रात को रोएंगे तो आप अपना वेट लूज कर सकते हो। हाँ ये मैं सच कह रही हूँ, ये स्टडी है, और स्टडी के मुताबिक अगर आप 7 बजे से लेके रात 8 बजे तक रोएंगे और बहुत ज्यादा रोएंगे तो आप अपना वेट लूज कर लेंगे, लेकिन इसके लिए ये शर्त है कि वो आंसू जो है ना वो जेन्युइन होने चाहिए, क्योंकि हमारे 3 किस्म के आंसू होते हैं, एक होते हैं बेजल, जो कि आप कोई आंख में धुआं चला जाए, पोल्यूशन चला जाए तो आपकी आंखों में पानी आना शुरू हो जाता है, और उसके बाद एक हमारे होते हैं बेजल होते हैं जो जब आप किसी चीज को स्टेयर करते हो बहुत ज्यादा, ठीक है ना, तो आंखों में पानी आ जाता है ऑटोमेटिकली, ठीक है ना, ये इसलिए बेजल स्टेयर्स होते हैं हमारे। रिफ्लेक्स स्टेयर्स होते हैं हमारे जो हम पोल्यूशन की वजह से होते हैं, और पोल्यूशन से आंखों में आते हैं धुआं आ गया, आग की वजह से आंखों में आ गए, वो एक होते हैं आपके फिजिकल यानी कि फिजिक टीयर्स, तो उसमें ये होता है कि जब दिल से जो है ना आप रोते हो या दिल से आप इमोशनल हो जाते हो तो वो आपके आंसू जेन्युइन होंगे तो आपका वेट लॉस हो जाएगा और आप अपना वेट लूज कर लोगे 7 से लेकर 10 बजे तक। जो लोग इमोशनल है मेरी तरह वो इमोशनल ड्रामे देख लें, ऑटोमेटिकली जो है ना वो आपका जो है ना गम से ना वेट लूज हो जाएगा आपका। तो एक ये बहुत बड़ी रिसर्च है क्योंकि हम खवातीन अक्सर जो है ना बहुत ज्यादा इमोशनल होकर ड्रामे खासतौर पर देखती हैं, और देखती भी 8 से 9 का ड्रामा है या 8 से 10 का ड्रामा, अगर आप जेन्युइनली रोएंगे तो वेट लूज कर सकते हैं इजीली। ठीक है चलते थोड़े मैसेजेस की तरफ, और ये मैसेजेस कौन से हैं, हाँ राणा उमर रिमेम्बर अहमदुद्दीन साहब है, अब जुबान आप दिखा रहे हैं, राणा उमर रिमेम्बर करेगा, पता नहीं हम कितने टूर गया है, आई नहीं रहा अभी तक, फोटो नहीं आ रही उसकी, वो पता नहीं जहाँ पे है, देखो ये राणा उमर है, एड टू ब्रॉडकास्ट भी करूंगी मैं तो वो नहीं आएगा क्योंकि उसकी फोटो नहीं है। और उसके बाद गीता बलमा कह रही है हमें कि लाइफ बिकम्स वेरी बिजी, गॉट प्रमोटेड टू असिस्टेंट मैनेजर, होप यू बोथ आर डूइंग गुड, कांग्रेचुलेशंस फॉर द अवार्ड, ओह कांग्रेचुलेशंस, आप मैनेजर हो गए, वेरी गुड, असिस्टेंट मैनेजर इट्स अ गुड थिंग, इट्स वन स्टेप अहेड, तो आपकी जिम्मेदारियां भी बढ़ गई होंगी, उम्मीद करते हैं वो इसी तरह जो है ना
आप आगे बढ़ती है, राना मैम मुझे नोटिफिकेशन दे रहा है, वो कह रहा है मुझे कि आई एम कनेक्टेड. नो यू आर नॉट कनेक्टेड राना मैम, जस्ट लेटिंग यू नो आई कांट इवन सी योर फेस. सो या सो डू यू वांट मी टू ऐड यू टू द ब्रॉडकास्ट, लाइक ये देखो ये हुआ ये आप तो नहीं हो ना ये. थैंक यू वेरी मच, दिस ऑनलाइन शो विद राना मैम एंड विंध्या, एंड राना मैम इज हाइडिंग टुडे. यस oh here you go, hopefully this is the one. Yeah, oh yes, oh hello Rana ji, kaise hain aap? बिंदिया जी बिल्कुल ठीक ठाक अल्हम्दुलिल्लाह, आप सुनाए खैरियत से हैं? कहाँ पर गायब होती हैं? कोई अपने दीदार से निकाल दिया करें यार. मैं ठीक होती हूँ. अब आप बिंदिया, तुमने जो वो जो तुमने पैसे लगा के अवार्ड लिया ना, तुमने कैक लगा के अवार्ड लिया ना, उसकी बात मुबारक हो तुम्हें. थैंक यू वेरी मच, आपका बहुत बहुत शुक्रिया. आप भी मेरे उन लोगों में शामिल है जो जल भून के काले चश्मे पहनना शुरू हो गए. जल बुन के तुम्हारी आंखें जो जो व्हाइट पार्ट है ना वो भी काला हो गया था जलन के मारे, इसलिए काला चश्मा लगा लिया. यार बिंदिया पता है क्या बात है, वो कहते हैं इंसान को जलकर कबाब कबाब होने से बेहतर है कि खिलकर गुलाब हो, और आज तुम गुलाब लग रही हो बेसिकली. क्या बात है बिंदिया, क्या बात है. देखो मैं ये शर्म तो मैं ऐसे आ रही है जिस तरह पता नहीं कोई 19 साल की तुम कोई कुंवारी दुशीजा बैठी हुई हो यहाँ पे. हाँ देखो शर्म चाहे कुंवारी हो चाहे मैरिड हो चाहे शर्म औरत का, शर्म औरत का गहना है. शर्म औरत का गहना है, और ये गहना जो है वो उसको हमेशा जेबतन करके रखना चाहिए. वालाजी मौजूद वंस अगेन वेलकम बैक, हम एक मतलब आपके साथ हाजिर हैं. और यस बिंदिया मुझे बहुत खुशी हुई है, मेरा सीना जो है वो फूल के जो है वो मैं कहता हूँ छप्पड़ फाड़ के निकल गया जब मुझे पता लगा बिंदिया ने अवार्ड हासिल किया. मैंने कहा यार मेरी आंखों में आंसू आ गए, इसने वीडियो भेजी मेरी आंखों से जारों के तार जो है वो आंसू बहे जा रहे थे. मैं कहते हमारी पगली बिंदिया, अरे हमारी पगली बिंदिया, अभी कल ही की बात है हम इसकी गोद में खेलते थे और आज ये अवार्ड ले रही है. गोद में खेलना मेरी इतनी लंबी टांगों के साथ, तभी तुम्हारा जो है गोटा खराब हो गया. हाँ यार बेसिकली वो जब मेरी गोद में खिलाने की उम्र आई तो मैंने मेरा गोटा खराब हो गया है ना, तो टेक्निकल फॉल्ट. वीडियो शेयर करनी चाहिए थी राइट, वो वीडियो शेयर करनी बिल्कुल चाहिए थी. बिंदिया तुम शेयर कर लो, तुम माशाल्लाह से टेक्निकल चीजें समझती हो, समझती बूझती जानती हो, तुम्हें सब चीजों का बहुत बेहतर तौर पे अंदाजा है. व्हाई डोंट यू शेयर? हां शेयर करनी चाहिए. खैर चलो, तुम्हारे लिए एक सवाल है सरदार शाहिद महमूद, कह रहे हैं बिंदिया जी आई हैव अ वेरी सीरियस क्वेश्चन फॉर राना उमर. सो एक तो तुम अपने रिश्ते के चक्कर में ना बैठे रहना बस करो, चार तीन बच्चों के बाप हो शर्म कर लो. अगर मैं कुछ भी बनता मैं दो बच्चों की माँ खाली. मेरे जुड़वा आ गए, अल्लाह मियां ने मुझे माशाल्लाह से डबल ब्लेसिंग जो भी है जैसा भी है दैट्स इट. अच्छा आमना कह रही है शाम 7 से 8 हम लोग दौड़ रहे होते हैं प्रोग्राम्स के चक्कर में, हाँ इसलिए. अच्छा नहीं वो तुम क्या कह रही थी कि शाम 7 से लेकर 10 बजे तक जो लोग इमोशनल होते हैं वो मोशन करें तो वो उनको जो है वो बड़ा सही रहता है, उनका वेट लूज हो जाता है. यानी कि ये एक रिसर्च है, स्टडी है, एक हार्मोन रिलीज होता है कैरेटोन जो कि एडेनिन. ये एक सेकंड, ये तुम इमोशंस कह रही हो या मोशंस कह रही हो? तुम्हें मोशंस लगी होंगे, मैं तो इमोशंस ही कह रही हूँ. ओके जो अपनी बीमारियां हमें मत गिनवाओ ना. नहीं तुम रिसर्च बता रही हो, मैंने कहा तुमने तुम्हारे घर में किसी के ऊपर कोई आजमाई होगी या कोई इस तरह की चीज हुई होगी तो मैंने कहा ये भी सबसे बेस्ट तरीका है नहीं वजन कम करने का. अच्छा यानी कि 7 से 10 बजे तक जो लोग रोते हैं उनका वजन कम होता है, तो इसी वजह से अब मुझे पता लगा इसी रिसर्च की बिना पर जो हमारे पीटीवी के इतने पुराने ड्रामे और ये जो प्राइम टाइम के सारे ड्रामे जो है ना वो इसी टाइम पे चलते हैं ताकि औरतें ज्यादा. लेकिन यार भैया मैं तो बहुत सारी ऐसी आंटियों को जानता हूँ जो कि उन ड्रामों पर रोती नहीं है लेकिन फिर भी वो मैं कहता हूँ कि पूरी सोमो रेसलर है. नहीं वो मैंने ये भी बताया कि 3 किस्म के आंसू होते हैं राइट, एक बेजल अच्छा. होते हैं, एक रिफ्लेक्स होते हैं और एक होते हैं साइकिक. जो साइकिक है ना वो इमोशन से सो वो जो है ना वाले भी तो होते हैं ना, एक तुम्हारे वाले भी तो होते हैं ना मगरमच्छ के आंसू. नहीं मैं मगरमच्छ नहीं होंगी. ओके मगरमच्छ नहीं होगी, तुम्हारा लगता है कनाडा जाके जेंडर भी खराब हो गए. चलो मगरमच्छ नहीं बन जा, आंसू तो मगरमच्छ मैं फिर भी पतली हूँ, इसका मतलब मैं जनरल रोती हूँ. ओके मेरे मगरमच्छ के लिए तुम्हारे हैं जो तुम्हारा छोटा सा टायर निकला हुआ है.
अल्हम्दुलिल्लाह बिंदिया मेरे टायर से इतना सड़ा ना करो, मेरे मे, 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 मेरा छोटा बच्चा जो है ना उस टायर से बड़ा खेलता है, कहता है स्क्विशी डैडी स्क्विशी डैडी हाँ, स्क्विशी। उसी वजह से के चक्कर में मुझे ना खुशी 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 अक्सर मायने यही कहती हैं जब उनके जो टमी स्क्विशी होते हैं, वो कहती हैं हमारे बच्चे हमारे टमी के साथ खेलते हैं, स्क्विशी स्क्विशी कहते हैं, ठीक है ना एग्जैक्टली। इसके। तो मैं अपने बच्चे का जो है ना, ये तुम्हें पता है कनाडा में वैसे आजकल तो वैसे बड़ा खूबसूरत सा माहौल है, बड़ा खूबसूरत सा मौसम है, लेकिन कनाडा में आमतौर पर ज्यादातर सर्दियां होती हैं, तो बच्चों को इंडोर आपको गेम्स में मसरूफ रखना पड़ता है। तो मैंने कहा मेरे बच्चे इंडोर गेम इससे बेहतर क्या हो सकती है कि अपने पेवदे टेट ही खेडन, तो इस वजह से मैं पतला नहीं होता। अब तो समझ आई मेरी रीजन पतले ना होने की। हाँ, मुझे तुम्हारे सारे बहाने पता है, सारे पतले ना होने के, ठीक है ना। ओके, मोहम्मद शफकत कह रहे हैं गर्मी इंसान गम की गिरफ्त से कभी नहीं निकलता, खुशी महज थकन उतारने का वक्फा है। क्या बात है, लगता है तो पागल हो गया यार मोहम्मद शफकत तुम्हारे तुम्हारी इस पानी बात पीने पे मेरा दिल के। कर रहा है मैं अपनी उतार के बाहर फेंक दूं। नहीं मैं चारों तरफ तो पकड़ ठीक है ठीक है, मत स्पाइस। दिखाओ, कालापन नजर आ रहा है तुम्हारे ढेरों में से। ओके ओके, उसके बाद मोहम्मद शफकत दोबारा कह रहे हैं, वो कह रहे हैं कि इंसान ओके ये तो मैंने बोल दिया था, लेकिन आई डोंट नो व्हाई इट्स देयर अगेन, सो लेट मी जस्ट स्टॉप उन्होंने हियर। दो मरतबा अपने गम का इजहार किया बेसिकली। हाँ दोबारा किया होगा प्रोबेबली, है ना। सो ओके, ये जनाब किधर पहुंच गए? हाँ ये आ रहे हैं, ये देखिए ये पहुंच गए, ये जा रहे हैं बर्थडे पार्टी पे अपने फ्रेंड के बच्चे की। ओके, और फ्रेंड की भी बच्चे की फ्रेंड बर्थडे है। पार्टी पे जा रहे हैं, वो भी कॉल कर रहा है, वो कह रहा है कि राणा जी जब तक आप नहीं आएंगे केक नहीं कटेगा। मैंने कहा यार हाँ, इतने क्योंकि देर से देखो मैं बताती हूँ, वो राणा मेरे को इसलिए बुला रहा है कि जब केक कटेगा फिर सर्व भी तो किसी ने करना है, तो फिर वो खड़ा देख रहा तो ना चाहता, सर्विंग के लिए बुला रहा है राणा मेरे को। बिंदिया वो तुम्हारी कमी भी बड़ी शदीद महसूस हो रही है, तुमने कनाडा मूव होना ना, तो इंशाल्लाह जोकर का जो जो बाद में किरदार होता है ना, वो तुम्हारे ऊपर, तुम्हारे लिए वो जॉब मैंने बड़ी फिट रखी हुई है यहाँ पे। मैं कुछ खुश रहता हूँ यार, मुझे बच्चों पैसे मिलेंगे बच्चों वो को जो एंटरटेन, जाएगा। ओके बच्चों को जो बाद में एंटरटेन करना होता है ना, वो जो चीजें चीजें लगा के मेकअप तुम्हारा वैसे ही सही लग रहा है। हाँ तो सही है, तो तुम तो बड़ी बेहतर तौर पर जो है ये बखूबी अदा कर सकती हो ये ड्यूटी। बिनिश पर कह रही कॉन्ग्रेट्स बिंदिया, थैंक यू वेरी मच। और उसके साथ साथ हमें कह रहे हैं मनु काला चश्मा जजदा काला, मोहम्मद चपकर कह रहे हैं आपको बिल्कुल, ये अच्छा उमर को लगता है कि उसको जचता है पर जचता नहीं है। अच्छा अच्छा बिंदिया बिंदिया एक सेकंड बात सुनो यार, तुम एक तो अपनी सारी बात में ना टाइम जाया करते हैं लोगों से, हमने जो बेसिकली आजकल रखा हुआ है कभी खुशी कभी गम, एवरीबॉडी इज टॉकिंग अबाउट क्रिकेट, हम क्यों ना क्रिकेट की बात करें भाई। हमारी मॉम है वो इतनी इमोशनली अटैच थी, माशाल्लाह से हमारी टीम ने बड़ा अच्छा परफॉर्म किया एंड आके, दे कुडंट डू वेल, दे कुडंट क्वालिफाई फॉर द सेमीफाइनल, ये रूल्स हैं भाई, इस पे हम बात नहीं करते हैं। लाइक और ये बड़ी कभी खुशी कभी गम की जो पूरी हमारी जर्नी रही ना पूरे थ्रू आउट द टूर्नामेंट में, इसने हमारी कॉम को बांध के रखा, चाहे हमारा पहला मैच वेस्ट इंडीज हार जाना, दैट वाज डेफिनेटली वन ऑफ फैक्टर्स बाय दैट क्वालिफाइंग तुम्हारी आवाज ब्रेक हो रही है राणा मैं। आउट हो जाना, तो हमारे विंस थे, बट अनफॉर्चुनेटली स्टिल इंडिया वाला मैच भी हमारे स्टिल वी कुडंट गो थ्रू, बट कोई बात नहीं। वो कहते हैं ना कि हर चीज आपके लिए जो ना वो एक नई लर्निंग होती है। सबसे मेन चीज जो मैं तुम्हें विंदिया बताऊं कि कभी कभी खुशी गम की जो ये जो जो सारी जर्नी चली ना, इसमें हमारे लोगों ने जो सबसे बैड पार्ट था ना, हमारी टीम को जितना भी ह्यूमिलेट कर सकते थे किया। और तुम्हें पता होगा एक वीडियो बड़ी वायरल हुई थी, सरफराज को एक लड़का जो था वो गलत गलत बातें कर रहा था, एंड इट हैपेंड इन योर लंदन यूके, लंदन में नहीं हुआ था मेरे ख्याल में, शायद बर्मिंगम में हुआ था इफ आई एम नॉट रॉन्ग, ही वाज आउट विद हिज बर्मिंगम में हुआ था। सो दैट वाज अ वेरी वेरी, मतलब मुझे उसकी डिटेल बताने की जरूरत नहीं है, दैट वाज अ वेरी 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 डिसअपॉइंटिंग एटीट्यूड बाय क्रिकेट फैन। ठीक है मैं समझता हूँ कि हमारी कॉम बड़ी इमोशनली अटैच होती है, जब हमारी टीम जीतती है उनको सर पे भी चढ़ाते हैं, लेकिन ये हमारे वो हीरोज हैं, ये हमारे वो, देखिए पता है क्या बात है, हमारी कौम जो है ना मैं समझता हूँ बड़ी जज्बाती है, आई अंडरस्टैंड करता हूँ, लेकिन ऑन द सेम टाइम आप ये भी समझने की कोशिश करें कि जो लोग खेलने गए हुए वहां पर वो लोग भी हारने की नीयत से तो नहीं मैदान में उतरते ना, वो लोग भी ये सोच के तो मैदान में नहीं उतरते ना कि उन्होंने जो है ना कोई कौम को लेट डाउन करना है या उन्होंने जो है वो ये हार के ही बाहर निकलना है। अप्स एंड डाउन होते हैं, हमारी क्रिकेट थ्रू आउट ऐसी चलती है, लोग बार बार 92 के वर्ल्ड कप से कंपैरिजन करते हैं, और मैं हमेशा एक बात कहता हूं बिंदिया, 92 के वर्ल्ड कप में इमरान खान जैसा लीडर, इमरान खान जैसा पक्का लीडर, सख्त लीडर, इमरान खान जैसा पुख्ता अजायम वाला लीडर था, लेकिन फिर भी हमारी टीम डामाडोल होती हुई पहुंची थी। हमारी टीम जो थी पहला मैच वेस्ट इंडीज से हारी, इंडिया से हारी, हमारा मैच हम
अगेंस्ट इंग्लैंड जो थे वो 72 पे आउट हो गए, और वो हमारी गुड लक थी कि उस मैच में हमें पॉइंट मिल गया एक अदद, क्योंकि इंग्लैंड को बैटिंग का मौका ही नहीं दिया हमने, वरना 72 रन क्या बड़ा स्कोर होता है, वो कोई भी टीम दस्ती पूरी कर लेती है। सो इमरान खान उस टाइम भी हम लोग ये इफ्स एंड बट्स में पड़े हुए थे कि ये फलां हारे फलां जीते तो हम लोग पड़ेंगे, अभी भी हम लोग इफ्स एंड बट्स में थे, लेकिन अनफॉर्चुनेटली वी कुडंट क्वालिफाई। लेकिन इसका यह मतलब नहीं है कि आप, मतलब ठीक है सरफराज की कप्तानी में गलतियां हो सकती हैं, आपको जो है वो टीम प्लेयर्स में कोई ना कोई मसले नजर आ सकते हैं, कुछ प्लेयर्स आपको मिसफिट नजर आ रहे हो सकता है टीम के अंदर, लेकिन देखें पता है क्या बात है, हमने फिर भी जो है ना वो एटलीस्ट दुनिया के सामने अपनी टीम को जो है ना वो मोटिवेट करना है, दैट्स व्हाट आई स्ट्रांगली बिलीव। सो जाओ बिंदिया सो जाओ, मेरा दिल भरा पड़ा है, मैं थोड़ी देर में जाने वाला हूँ, उसके बाद तुम्ही ने बातें करनी है। नहीं, तुम बात सही कह रहे हो। और व्हाट डू यू गाइस से, आप लोगों का क्या ओपिनियन है, आप लोग क्या बोलते हैं, आप लोग क्या टीम को गालियां निकालने पे बिलीव करते हैं, यू हैप्पी विद देयर परफॉर्मेंस, शाहीन शाह आफरीदी जबरदस्त बॉलिंग की, क्या छा छू गए थे। एक बात बताओ राणा, मैं एक बहुत ही, राणा मैं चला गया, लेकिन हमारे पास एक बहुत ही अच्छा एक बॉलर है जिसको आज तक हमने, ही इज ओनली 16 आई बिलीव, अनफॉर्चुनेटली मुझे उसका नाम जहन से निकल गया, एंड ही इज, अगर वो खेले, कहते हैं कि वो शुएब अख्तर का भी रिकॉर्ड तोड़ सकता है, बिकॉज ही इज अ फास्ट बॉलर, और वो इंटरनेशनल पिचेस पे खेले तो वो उसको लाए हैं स्क्वाड में, लेकिन उसको खिलाया ही नहीं है, उस तो पॉइंट के छुपा के रखो। हम बेसिकली जो मुझे अपनी टीम से गिला है, पाकिस्तानी टीम से गिला, वो ये है कि अच्छे अच्छे प्लेयर्स को मौका नहीं देते, उनका जो स्किल है वो रॉट हो जाता है बैठ बैठ के, फिर ख्याल आता है यार इसको खिलाओ। एक हर प्लेयर का एक पीक टाइम होता है, और उस पीक टाइम में अगर उस प्लेयर को मौका ना मिला जाए तो फिर ऑब्वियसली हर चीज खराब हो जाती है, ठीक है ना। तो ये एक मुझे एक शिकायत है अपनी टीम से, बाकी मुझे कोई शिकायत नहीं है, ठीक है, जैसा खेला जिस तरह उन्होंने खेला। क्या बोले, क्या बोले, दोबारा बोले, सॉरी, तुम इतनी अच्छी क्यों हो, तुम्हें क्यों कोई शिकायत नहीं है। मुझे शिकायत एक है कि अच्छे अच्छे लोगों को नहीं खिलाते, लाइक आई फाइल लुक एट द हिस्ट्री ऑफ पाकिस्तान। तुम्हारी नजर में अच्छा प्लेयर कौन है, किसको आना चाहिए था टीम में? देखो मेरी नजर में देखा जाए, एक नया लड़का है अंडर 16, उसने खेला है, वो ही 16 नाउ, और वो कहते हैं उसके बारे में कहा जाता है, आई फॉरगॉट हिज नेम अनफॉर्चूनेटली, आई जस्ट बोला है क्योंकि उसको स्क्वाड में लेके आए हैं, वो इतना अच्छा बॉलर है कि अगर वो इंटरनेशनल पिचेस पे खेलेगा बच्चा तो वो शुएब अख्तर का भी रिकॉर्ड तोड़ सकता है, बिकॉज जितनी स्पीड से वो बॉल करता है, उसको मौका ही नहीं दिया। आप ला के क्या बिठा के रखा है, और उसके बाद जो लोग तो पता क्या बात होती है, आसिफ के साथ सुना, मेरी तरफ सुनो सुनो, ओके, अभी बहुत जल्द मैं भी ये कहने वाला हूँ कि अच्छा चलता हूँ, दुआओं में याद रखना, मेरे जिक्र का जुबान पे स्वाद रखना। नहीं नहीं, वो तो हम करते हैं, लेकिन चलो एक बात बताती हूँ कि, लेकिन उसके बाद मुझे मालूम है आसिफ के साथ एक बहुत ट्रेजिडी हुई है कि वो नहीं खेल सके, शायद वो नहीं थे, लेकिन यही बात, हमारी बोर्ड को साइकोलॉजिस्ट चाहिए, वो भी नहीं रखता स्पोर्ट्स साइकोलॉजिस्ट, ये चीजों के लिए हमारी चाहिए। और मजे की बात ये, आप प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हो, अब विराट कोहली आ रहा है पाकिस्तान इंडिया के मैच से पहले, तो हमारा कोच क्या बोल, कोच आके इंटरव्यू दे रहा है, व्हाई कांट वी गो एंड स्पीक टू द पब्लिक एंड टू द प्रेस, ऑफ कोर्स इंग्लिश है, डजंट मैटर, वहाब रियाज बोल देता है इंग्लिश, ठीक है। तो ये चीजें हम अब देखो, प्रोफेसर साहब को लाने की क्या जरूरत थी वर्ल्ड कप में, मेरा पॉइंट है, नए लड़के को चांस दो, गंदा खेलेगा एक्सपीरियंस तो बनेगा, पहली दो तीन मैचेस में नहीं खेलो किसी मैच, मैं आगे चलती हूँ मैसेजेस की तरफ। राणा साहब, आपसे सवाल है सरदार साहब का कि अरशद मलिक साहब का क्या कसूर है? अच्छा बिंदिया, ये इस बात से मैं बिल्कुल एग्री करता हूँ। बिंदिया तुम्हें मेरी आवाज आ रही है? आ रही है, लेकिन आपसे सरदार शाहिद मलिक साहब आवाज आ रही है? आवाज आ रही है, आवाज आ रही है, आवाज आ रही है, बंद कर दो इसको, खुद ही आ जाएगा। आपको आवाज आ रही है मेरी? आप स्टक हो गए वैसे एक्चुअली, चलो बाय बाय, मैं ही रह जाती हूँ। जब वापस आएंगे ना, मैं उनसे पूछ लूंगी कि राणा साहब आप मुझे बताएं कि अरशद मलिक साहब का क्या कसूर है। मुझे नहीं पता क्या कसूर है, क्यों, आई हैव नो आइडिया, क्यों, मुझे बता दीजिए क्या कसूर है, क्या किया उन्होंने।
ठीक है, आई थिंक राणा मैरना की तक हो गया था इस वजह से कि जहाँ जिस घर में गया वहां का अच्छा नहीं है वाईफाई, आई कैन टेल दैट as I tried to contact him earlier and फिर ये नहीं हुआ. अच्छा वो आके बताएंगे आपको कि अरशद मलिक साहब का क्या कसूर है. ये क्या पर्सनल मैटर्स आप ऐसे लेके आ गए, ठीक है ना, लेकिन चलो कोई बात नहीं, विल स्टिल आस्क. या ओके, उसके बाद हमें मैसेज आया बिंदिया कैट क्वीन कह रही है बिंदिया यू वर लुकिंग स्टन व्हाइल रिसीविंग योर अवार्ड. ओह थैंक यू, स्टनिंग नॉट स्टन यार, स्टनिंग. ओके थैंक यू वेरी मच, थैंक यू वेरी मच कैट क्वीन, थैंक यू. और उसके बाद हमें किसने टेक्स्ट किया है, हमें किसने मैसेज किया है, हम वो कह रहे हैं कि मोहम्मद शफकत कह बहुत मुबारक हो बिंदिया, मुझे पता ही नहीं आपको किस बात की मुबारक दे रहे हैं. हा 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 हा, मैंने ना स्टाफ ऑफ द ईयर अवार्ड जीता है अपने ऑर्गेनाइजेशन में, तो उस बात की अवार्ड मिल रहे हैं. 100 लोगों से ज्यादा की नॉमिनेशंस थी, उसमें से 5 लोग, 5 टॉप 5 जो थे उनको नॉमिनेट किया गया है, और जिसको सबसे अच्छे अवार्ड मिले और अच्छे कमेंट्स मिले वो मैं हूँ, कलम मैं खुद हूँ. ठीक है, और कैट क्वीन कह रही है कि यहाँ बहुत गर्मी है, आई नो फ्रांस में बहुत गर्मी है, लंदन में भी बहुत गर्मी थी, परसों तो मैं मरने वाली हो गई थी बिकॉज इट वॉज 38, और यहाँ की गर्मी पाकिस्तान जैसी नहीं है, ये चुभती है गर्मी, चुभती है, लाइक यू नो वो कहती है चुभ चुभ की सुइयां चुभाती है आपको. ये राणा साहब वापस आ गए, मैं उनसे पूछती हूँ कि मलिक साहब का क्या. राणा मैर आपसे एक सवाल है, आप आ गए किधर चले गए, फिर आप गायब हो गए. ओके फाइन, मुझे लगता है स्टक ही है ये. रानो मैर आप आ रहे हैं कि नहीं आ रहे, इसे ये कनाडा एक जो ना मेरा विच पुट्स मी ऑफ वो ये है कि वाईफाई कितना स्लो है वहां का. हाँ अच्छा, उसके अलावा हमें कह रही है कि आज आज वाकई क्या लिखा है, आज आज भी वाकई समथिंग गुलाब ही लग रहे हैं. ओके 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 थैंक यू, खिलता गुलाब लग रही है, थैंक यू वेरी मच कैट क्वीन, आपकी मोहब्बत आपके प्यार का. और राणा मैर जिस तक सो आई एम गोना जस्ट पुट हिम बैक देयर. आप भी हमें बताएंगे क्रिकेट टीम के बारे में आपका क्या ख्याल है, क्या अगर वो बुरा खेलें, बुरा खेलें तो हमें हाईलाइट करनी चाहिए लेकिन गालियां वगैरह देनी चाहिए क्रिकेट टीम को. Why we become so emotional? Do tell us this. Okay, और उसके साथ साथ बिनिश भट्ट कह रही है कि आजकल पाकिस्तान में समर सीजन जितना शदीद है आजकल सारा दिन ही हम रोते हैं. दिन में नहीं ना रोना, रात ही रोना है, 7 to 10. या यही मैं बताने की कोशिश कर रही हूँ आपको. ठीक है, उसके साथ साथ हमें कह रहे हैं कि बहुत बहुत ओके ये बात हो गई है हमारी, हमसे कर ली है बात. ओके और उसके साथ क्या चलते हैं, राणा मैम नहीं आ रहे अभी लगता मुझे. शफकत कह रहे हैं बेलाल चौहान कहते हैं हमें कि कभी खुशी कभी गम तारा रम पम पम, यस ऑफ कोर्स. और हम होपफुली राणा मैंने आपको पहचान लिया होगा कि आप हैं कौन, बिकॉज ऑब्वियसली आप हमारे वन ऑफ द व्यूअर्स हैं, तो इस वजह से यह. ओके और उसके साथ हम कहते हैं कि शफकत कहते हैं हमें हमने अखलाक के बारे में ओके औखा कम हो जाता ना कभी कभी मेरे लिए. ओके हमने अखलाक के बारे में कौमी टीम पर तनकीद करनी चाहिए, अगर मैं सरफराज की जगह होता तो इस बदतमीज लड़के को लग पता जाता. अच्छा यानी कि आप अपना अखलाक छोड़ देते, हमारे पैगंबर ने भी कहा है कोई बुरा भला कहता है तो इग्नोर करो, आई जी इग्नोर. यस जरूरी नहीं है हर एक का जवाब दिया जाए, यही मैं सबको समझाती हूँ, जरूरी हर बात का जवाब दिया जाए, तो इस वजह से इग्नोर करना इग्नोरेंस इज द बेस्ट पॉलिसी आई वुड से. उसके बाद हाँ बिलाल कह रहे हैं गाली किसी को भी नहीं देनी चाहिए, दैट्स वेरी ट्रू, गाली किसी को भी नहीं देनी चाहिए आपको, चाहे और कोई आपको कोई गाली दे ना उसके रिस्पांस में भी नहीं देनी चाहिए, मुस्कुरा दिया करो. अक्सर मेरे साथ ये होता है जब मैं गाड़ी चला रही होती हूँ, यहाँ पे गोरों को ना गाली देने का बहुत शौक है, ठीक है ना, अगर कोई गलती हो जाए तो आपको यहाँ पे गाली है कि हॉर्न मारना, जस्ट हॉर्न मार दो गाड़ी चलाते हुए तो वो गाली हो जाती है, तो मैं हॉर्न मार देती हूँ तो आगे से वो क्या कहते हैं कभी गोरा मुझे कुछ कह दे, मुझे कुछ बोल दे, कोई साइन दिखा दे तो मैं आगे से मुस्कुरा देती हूँ, मैं कभी आगे से रिएक्ट नहीं करती, पर ह्यूमन नेचर आप रिएक्ट करते हो, लेकिन मैं मेरी कोशिश होती है 99.9% कि मैं क्यों अपने आप को गाली दूं, ठीक है ना. ओके मोहम्मद शफकत कह रहे हैं पाकिस्तान टीम की परफॉर्मेंस पे टेक्निक तनकीद बजा है लेकिन किसी को हक हक नहीं पहुंचता कि कौमी प्लेयर्स के साथ साथ बद इखलाकी और बदतमीजी करें, दैट्स वेरी ट्रू,
किसी को हक नहीं पहुंचता कि वो प्लेयर्स के साथ बस इखलाकी या बदतमीजी करें, बिकॉज या इखलाक आपका अपना होता है. दैट्स वेरी ट्रू एक्चुअली. मैं इस बात पे एग्री करती हूँ. और विगीता बलमा कह रही है, मुझे बहुत दुख हुआ टीम सेमीफाइनल्स तक नहीं गई. स्टिल आई लव क्रिकेट एंड रिस्पेक्ट माई टीम. दैट्स वेरी ट्रू. वी नीड टू रिस्पेक्ट आवर क्रिकेट एंड टीम. नहीं पहुंची कोई बात नहीं स्पोर्ट्स. हाँ डर्टी पॉलिटिक्स होगी थोड़ी सी, क्योंकि हम लोगों पर रिलाय करना शुरू हो गया और इंडिया ने वो मैच इजीली हार लिया और इंग्लैंड को जीतने दिया, जिसपे नासिर हुसैन जो पुराने क्रिकेट टीम के कैप्टन भी रह चुके हैं, उन्होंने भी कहा कि इट वॉज रियली डिसअपॉइंटिंग. I'm not disappointed. I'm talking about Nasir Hussain's tweet. You're talking about the India's performance against England, right? England, yeah. It was like just a giveaway. So basically, they were really giving. एक सेकंड. आपसे सवाल ये कि क्या सवाल किया है शाहिद साहब ने? शाहिद साहब ने सवाल ये किया है कि राणा साहब का क्या कसूर है? अरशद, राणा अरशद का क्या कसूर है? किधर राणा अरशद? मुझे क्यों पता? मेरी पुपी का पुत्र है राणा अरशद. मनु की पता आपको सरदार शायद है? सरदार शायद राणा साहब अरशद मलिक का क्या कसूर है? केड़ा अरशद मलिक? आप सरदार जी आप खुद ही बताएंगे कौन सा अरशद मलिक है. वो तो बंदे को जानता ही नहीं है. आप ऐसे सवाल पे सवाल पूछ रहे हो उससे? मैं किसी का लच्छा लेके भाग गया हूँ या मैं किसी की टॉफी छीन के भाग गया हूँ, या मुझे बताएं कि कौन किस किस की आप बात कर रहे हैं. बहरहाल जी, अगेन टॉकिंग अबाउट द पाकिस्तानी क्रिकेट टीम, ओवरऑल परफॉर्मेंस वाज गुड. वी कुडंट क्वालिफाई, यस वी नीड टू वर्क ऑन आवर मिस्टेक्स. हमें अपनी गलतियों पर वर्कआउट करने की थोड़ी सी जरूरत है. और कैप्टन की जो बात करी थी ना बिंदिया, देखिए मैं हमेशा एक बात कहता हूँ कि हमें इस चीज पर फख्र होना चाहिए कि हम लोग अगर लेट्स सपोज इंग्लिश नहीं भी बोल पाते ना, हमें अपनी जुबान पर फख्र होना चाहिए. दैट्स ओके, बट ऑन द सेम टाइम इट इज वेरी इंपॉर्टेंट कि आप कैप्टन की जहां पर बाकी चीजों में ट्रेनिंग करते हैं ना, तो एक इंस्टीट्यूट या कोई चीजें ऐसी जरूर होनी चाहिए जो कि हमारे ना कि सिर्फ कैप्टन बल्कि पूरी टीम की एक ओवरऑल ट्रेनिंग होनी चाहिए. बिकॉज यू इंटरेक्ट विद इंटरनेशनल प्लेयर्स, यू इंटरेक्ट विद इंटरनेशनल मीडिया, तो आपके एक अभी अब नेक्स्ट कैप्टन आपने जिसको भी बनाना है, जिसको अभी तक कुछ कन्फर्म नहीं है. देखिए कोई भी जो बड़ी टीम होती है, आप अभी पता ही नहीं है. अभी कोई कह रहा है जी बाबर आजम को कैप्टन बना दे क्योंकि उसने जो है वो 2 सेंचुरियां मारी है, कोई कह रहा है जी इमाम हक को बना दे, बट अभी तक कोई कंफर्म नहीं है कि जी कैप्टन आपने किसको बनाना है. मेरी नजर में कैप्टन सही है. कैप्टन इज नॉट, कैप्टनसी में कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है ना? डिसिप्लिन नहीं, देखो कैप्टन मेरी बात तो सुनो ना. बेसिकली कैप्टन आपने इवन सरफराज को भी जब कैप्टन बनाया था आपने, आप एटलीस्ट एक बंदे को आपने अपने बैकअप प्लान जरूर तैयार रखो. कुछ पता नहीं होता, सरफराज को कल बॉल लग गई. देखो बैकअप प्लान है तो सही है, वाइस कैप्टन बैकअप प्लान ही होता है ना. वाइस कैप्टन कोई प्रॉपर है ही नहीं टीम का, कोई ना कोई तो होगा यार. ना कोई भी नहीं है टीम का प्रॉपर वाइस कैप्टन. शोएब मलिक ने कैप्टनसी की थी, शोएब मलिक ने कैप्टनसी की थी अगेंस्ट जो इंग्लैंड से पहले की सीरीज हुई थी, तो उसमें वी कुडंट विन. और वही शोएब मलिक जो के बजाहिर लग रहा था ही इज अ वाइस कैप्टन, ही वाज आउट इन द वर्ल्ड कप ड्यू टू हिज बैड फ्रॉम आवर परफॉर्मेंस, ऑल्दो ही इज नाउ रिटायर्ड. अब रिटायरमेंट लेके जा चुके हैं वो. बहुत अच्छा किया शोएब मलिक ने, बहुत नाइस. देखो एक बात बताती हूं राणा, मैं एक छोटी सी बात बताती हूं जो मुझे अपनी पाकिस्तानी टीम के साथ थोड़ा शिकायत है ना, वो ये है कि जब अच्छे लड़के खेल रहे होते हैं, परफॉर्म अच्छा कर रहे होते हैं, जो उनका एक स्पैन होता है, लाइक स्पोर्ट्समैन का एक स्पैन होता है राइट, जिसमें वो पीक पे होता है, उसमें सिफारिश टट्टू ला देते हैं और अच्छों को निकाल देते हैं. लाइक फॉर एग्जाम्पल, आई हैव दिस एग्जाम्पल, आई रिमेम्बर दैट इमरान नजीर यूज टू प्ले, बहुत अच्छा ओपनर मिला था हमें. गलतियां होती हैं, फ्लॉप भी होते हैं मैचेस में, ठीक है ना, ऐसी कोई बात नहीं, लेकिन आपको देखना चाहिए कि 100 में से उसने सिर्फ 10 गलतियां की है, 90% ठीक रहा है, तो कीप हिम देयर, वी स्टार्टेड शफलिंग हिम, सो उसका टैलेंट मर गया. जिस तरह एक नया लड़का है, अब हमारे 16 साल का लड़का है, ही कैन एक्चुअली डू गुड राइट, एंड ही हैज बीन प्लेइंग अंडर 16 एंड ही हैज बीन सुपर्ब इंटरनेशनल. 16 साल के लड़के के पीछे पड़ी हुई है, क्योंकि मुझे दुख है बिकॉज आई हैव सीन हिज परफॉर्मेंस.
और उसके बारे में ना सिर्फ लोकल मीडिया कहता है बल्कि इंटरनेशनल मीडिया प्रैक्टिस के दौरान भी कहता है कि ही इज अ गुड, ये क्यों नहीं खेला है? एक भी मैच नहीं उस बच्चे को खिलाया, व्हाई? आप शाहीन आफरीदी को लेके आए, वो भी कितनी देर बाद लेके आए, ठीक है, नहीं चल रहे कुछ। अब बेचारे आमिर के साथ प्रॉब्लम ये है कि ठीक है वो एक स्कैम में फंस गया, उस स्कैम से निकला, फिर उस इतनी देर तक प्रैक्टिस नहीं की, वो आपको नॉक ऑन इफेक्ट तो होता है ना इन चीजों का, ठीक है ना? तो इस वजह से टीम को थोड़ा सा ना पॉलिटिक्स से हटके और थोड़ा सा सिफारशी टट्टुओं से हटके टैलेंट को लेके आना चाहिए, जो कि काफी इंडियन टीम में भी यही होता है, जिसमें से राइडू जैन ने अभी रिसेंटली रिजाइन किया है कि यहाँ पे सही नहीं होता, लेकिन इंडियन टीम में है कि वो सिर्फ क्रीम को लेते हैं, चाहे सिफारिश या नो सिफारिश, राइट? दैट्स द गुड थिंग अबाउट देम। ऑलराइट, चलते हैं उसके बाद। हमें कहते मोहम्मद शफकत कहते हैं कि जी ओए मुंह मीठा करवाए अवार्ड की खुशी में, चले ये ले आपका मुंह मीठा हो गया, ठीक है, अब मैं कहा आपको दूसरी मिठाई भराती फिर, ठीक है ना? उसके बाद हमें किसने क्या कहा है, और रानो मैर कहीं चले गए, देखो रानो मैर जो है ना चले जाते हैं, खैर चलो, रानो मैर का जो है ना वो नहीं इतना अच्छा इंटरनेट, नहीं अच्छा, सो आई एम नॉट हैप्पी विद हिज इंटरनेट। खैर आप भी हमें जरूर बताइए कि आप पाकिस्तानी टीम ऑब्वियसली सेमीफाइनल्स तक नहीं पहुंची, इट्स बीन लाइक आफ्टर वेरी लॉन्ग टाइम कि पाकिस्तान वर्ल्ड कप में सेमीफाइनल्स में नहीं पहुंची, देयर वाज ए पॉलिटिक्स बिहाइंड इट, इट वाज देयर परफॉर्मेंस एज वेल, लेकिन आपको क्या लगता है जो लोग उनको गालियां वगैरह देते हैं तो इज इट अ गुड फेयर थिंग और नॉट? अगर फेयर है तो बताएं, वरना ये भी बताएं कि क्यों नहीं फेयर, ठीक है ना? और शफकत कह रहे हैं हा, थैंक यू वेरी मच शफकत। अच्छा मैं आपको एक और न्यूज बताती चलूं, बिकॉज थोड़ी सी न्यूज है मेरे पास जो मैं शेयर करना चाहती हूँ, और थैंक यू टू राना उमैर बिकॉज वो अभी मेरे साथ शो में तो नहीं आ सक रहे, लेकिन ये हमारी सोनम कपूर, किसको कोई नहीं जानता, राइट? सोनम कपूर जी ने कहा है कि जो फवाद खान है वो इसलिए मशहूर हो गए हैं कि उनके साथ उन्होंने फिल्म की थी, क्योंकि वो कहती है वो इसलिए, ये चक्कर है कि जब वो फिल्म करना चाह रही थी, खूबसूरत नाम की एक फिल्म आई थी, तो फवाद खान को उन्होंने पाकिस्तान से बुलाया और उनके साथ फिल्म में काम किया, लेकिन उस इसलिए उनको अप्रोच किया गया कि उस वक्त उनके साथ कोई भी काम नहीं करना चाहता था हीरो, तो इस वजह से फवाद खान जो है ना उनको अप्रोच किया गया और उस फिल्म में उनकी केमिस्ट्री भी बहुत अच्छी हुई। फिर उसके बाद उनको और फिल्म मिली, एक और जो कि था कपूर सन्स, वो उसमें भी बहुत उनको अप्रिसिएशन मिली, क्रिटिक अप्रिसिएशन एंड ऑल दैट। तो सोनम कपूर का कहना है कि बिकॉज ऑफ दैट ही हैज बिकम ए हीरो, ऑफ कोर्स वी न्यू हिम इन पाकिस्तान, बट इंटरनेशनली वो जो रिकॉग्नाइज्ड हुए हैं वो सिर्फ और सिर्फ खूबसूरत में काम करने के बाद हुए, विच इज अ गुड थिंग। और उम्मीद करते हैं कि आगे फ्यूचर में भी हम उनको साथ देखेंगे, क्योंकि उनकी केमिस्ट्री वाकई बहुत अच्छी है। एक तो ये बात होगी, और दूसरी बात यह है कि आपको पता होगा कि जो आपने दंगल फिल्म देखी होगी, राइट? दंगल फिल्म में जो एक एक्ट्रेसेस आई थी, एक एक्ट्रेस आई थी, आई वुड से नॉट एक्ट्रेसेस, बिंदिया व्हाट हैपेंड टू यू, या दैट्स फाइन, ओके, जिनका नाम था ना किसी होना था, लेकिन उन्होंने भूल गया उन्होंने, ठीक है ना, क्या करूं, ठीक है ना? अच्छा, जिनका नाम था फॉर एग्जाम्पल क्या नाम है उनका, हाँ, जारा वसीम, जारा वसीम की एक और भी फिल्म आ रही है रिसेंटली, लेकिन उन्होंने ये कहा है कि आई एम लीविंग इंडियन इंडस्ट्री बिकॉज मुझे इस्लाम से दूर लेके जा रही है, और जो मुझे इंडस्ट्री में, जिस पे काफी लोगों ने उनकी तनकीद भी की है कि हाँ आप ऐसे इंडियन इंडस्ट्री को भुला भला क्यों कह रहे हो, आपको नहीं कहना चाहिए, लेकिन उनका यही है कि उनको लगता है कि इस्लाम से दूर जा रही है बीइंग इन इंडस्ट्री। उन्होंने रिटायरमेंट, अर्ली रिटायरमेंट जो है ना, शी वॉज अ वेरी प्रॉमिसिंग एक्ट्रेस, क्योंकि उन्होंने सुपरस्टार में भी काम किया, और जो कि एक सोलो ही फिल्म कह लो एक किस्म की थी आमिर खान के साथ, और एक और नई फिल्म भी आ रही है लेकिन उनकी ये लास्ट फिल्म होगी, क्योंकि वो कहती हैं कि मैंने जो है ना बिल्कुल अलहदगी इख्तियार कर लेनी है। लेकिन इस बात का हम सोचते हैं कि काफी एक्टर और एक्ट्रेसेस ने कहा है कि हमने अलहदगी इख्तियार कर लेनी है, लेकिन दे डू कम बैक, लाइक फॉर एग्जाम्पल वीना मलिक ने कहा था आई हैव गॉन टूवर्ड्स इस्लाम नाउ, अगर मेरे सर से दुपट्टा नहीं उतरेगा तो आप मुझे पता नहीं क्या क्या कह रहे हैं, लेकिन अब वो दोबारा आ गई शोबिज में, ठीक है, और दुपट्टा भी उतर चुका है उनका। और इसी तरह गुलकार रफी, मोहम्मद रफी ने भी जब हज किया तो उनको काफी लोगों ने कहा कि तुम गाना छोड़ दो, ये तुम्हें इस्लाम से दूर लेके जा रहा है, तो इसी तरह उन्होंने गाना छोड़ दिया। फिर जबकि रिसेंट हमारे गुलकार हैं जो कि जुनेजम शेद मरहूम, उन्होंने भी गाना छोड़ दिया था,
और नजम शराज अली हैदर, उन्होंने भी गाना छोड़ दिया। नजम शराज ने कहा कि मैं रोमांटिक सॉन्ग्स नहीं गाऊंगा, मैं सिर्फ और सिर्फ अपने वतन के लिए, अच्छे कॉज के लिए गाना गाऊंगा। तो ये सब चीजें जो लोग इसका ध्यान देना चाहिए, क्या वाकई शोबिज आपको दूर ले जाता है इस्लाम से, कि ये सिर्फ और सिर्फ आपकी अपनी सोच है। ये तमाम बातें हमें जरूर सोचनी चाहिए, क्योंकि आई थिंक के इंसान को थोड़ा सा ना कंस्ट्रक्टिव होना चाहिए, और इस कंस्ट्रक्शन के पीछे आपका नॉलेजफुल होना बहुत जरूरी है। क्योंकि अब हम ये करते हैं कि हमें कोई भी कुछ बताता है और हमें कोई कुछ भी समझाता है, तो हम जो है ना जल्दी जल्दी से उसकी बात को मान लेते हैं, क्योंकि हाँ यार ये सही कह रहा है, क्योंकि वो थोड़ी सी चीजें कोट करते हैं। मैं रिसेंट एक आपको एग्जाम्पल देती हूँ कि मेरी बहुत अच्छी जानने वाली है, आई लव हर टू बिट्स, वो बैठी मुझसे बात कर रही थी अबाउट कॉग्निशन, लाइक कॉग्निशन, और एक किसी की वो किसी मौलवी की वो तकरीर जो है ना वो का हवाला दे रही थी कि कॉग्निटिव थिंकिंग जो है ना वो आपको फॉरगिव करने का कहती है। And I said, hold on a second. I know cognitive thinking. तो ये है कि आपको सोचने बूझने नई चीजों को, उसकी माटा आपका जो दिमाग में होता है उसको स्टिमुलेट करने का काम करती। फॉरगिवनेस कहाँ से आ गई? कि छोटे छोटे लफ्ज जो है ना लोग बता के और क्या कहते हैं कोटेशन दे के आपको आज कल, क्योंकि इतना मीडिया का दौर है तो आपको जो है ना गुमराह करने की भी कोशिश करते हैं। तो अपनी सेल्फ स्टडी जो है ना वो बहुत जरूरी है। जी राणा मैर साहब, आप कैसे हैं? आप आ गए वापस? ओए होए, एकते की करिए की करिए की करिए, मुंडा साडा खो गया, कुछ नहीं कर सकते हम। फिर ये बेचारे स्टार्ट आ गए आप। अल्हम्दुलिल्लाह मिल गया। क्या खा रहे हैं आप? केक खा रहे सारा तुम्हारे मुंह पे लगा हुआ है। खैर एनीवेज, इसको छोड़ दो, इसको कुछ भी नहीं कहना मैंने अब। चलो ये तमाम बातें, तो प्लीज जो भी आप रिलीजियस टॉक सुने, कोई मोटिवेशनल कम है अरम कम है नो आई एम कॉलिंग ऑनली अरम, यस कैन यू हियर मी? आई कैन हियर यू बट यू आर नॉट वेरी क्लियर, बट आई कैन सी यू एक्चुअली। हेलो, स्टक हो गया फिर वो। खैर राणा भाई आ जाएंगे, वो पार्टी बर्थडे पार्टी पे, और वो बाहर पार्टी कर रहे हैं और उम्मीद कर देंगे कि वो जल्दी हमारे साथ आएंगे, ठीक है ना? तो ये तमाम बातें जो है ना हमें अपने दिमाग में रखनी चाहिए। तो एक और मैं खबर आपके लिए लेके आई थी, वो कुछ इस तरह से, और थैंक्स टू राणा भाई बिकॉज़ उसने सारी भेजी थी बिकॉज आई वॉज वेरी बिजी एंड स्ट्रेस्ड। ये ओके, 25 साल के बाद सलमान खान और आमिर खान बिल आखिर अंदाज अपना अपना टू में वापस आ रहे हैं। ओके सो होपफुली वरुण धवन जो है पॉसिबल, ओके चार्मिंग रणवीर कपूर स्टारिंग अंदाज अपना अपना टू, तो वो वापस ऐसे जिस तरह आ रहे हैं कि सलमान और आमिर के रोल में वरुण धवन और रणवीर सिंह वो आएंगे अंदाज अपना अपना टू में। क्योंकि पहले स्पेकुलेशंस थी कि वो एक फिल्म नहीं थी करण अर्जुन आएंगे उनके साथ शाहरुख और सलमान वापस आएंगे, लेकिन अभी तक नहीं हुआ। लेकिन अब अंदाज अपना अपना टू में जो है वो उनकी जगह आएंगे वरुण धवन और उसके साथ साथ रणवीर, ठीक है ना? तो ये होपफुली हमें पता चलेगा, और होपफुली वो फिल्म उस वक्त इतने ज्यादा तो नहीं हिट हुई थी, लेकिन बाद में बहुत ज्यादा हिट हुई थी, ठीक है? काश सुल्तान कह रहे हैं टुडे I unlike this Rana Umar, between I didn't like, don't know how to come in my likes. What? Kashi Sultan, ye kya kehna cha rahe hain? Ye aap kya kehna cha rahe hain? Main janna chahti hoon ye. Because I didn't get that at all. Today I unlike this Rana Umar, between I... But oh, I didn't like, you know, anyways, just please clarify this because I'm a bit confused in it. Ali Asghar sahab aa gaye hain, wo keh rahe hain aapko bahut bahut mubarak hai. If I'm not wrong, aapne umrah kiya na? That if I'm not wrong, if I'm wrong, you can rectify me, right? To wo keh rahe hain assalamu alaikum, Britannia, Pakistan, Canada or Sweden. Walaikum assalam from everywhere and France as well. Sarzameen is France. Okay. Uske baad ab wo keh rahe hain मोहम्मद शब कह रहे हैं आपको कभी किसी फिल्म के ड्रामे की ऑफर हुई? व्हाई?
ये क्यों पूछा आपने? इट्स अ वेरी स्ट्रेंज क्वेश्चन. ये कि कैसे आपने पूछा? प्लीज आई वांट टू नो, मैं जानना चाहती हूँ आपने ऐसे क्यों पूछा मुझे. ठीक है चले, नहीं भी हुई तो आप करेंगे, अगर आप ड्रामा प्रोड्यूस करेंगे तो मैं काम कर लूंगी उसमें. ठीक है शक्कर, ठीक है ऑलराइट. चले अब चलते हैं क्योंकि मुझे लगता है कि राणा मैर तो मुश्किल से ही आएंगे, लेकिन आपसे बात करके, आपसे मुलाकात करके अच्छा लगा, क्योंकि आज राणा मैर आए और चले गए जगूटा जिन की तरह आते जाते रहे. ओके और आशा जमशेद कह रही है कंग्रेचुलेशंस, थैंक यू वेरी मच आशा, थैंक यू वेरी मच. और उसके साथ साथ हमें कह रही है नुदरत अली, कह रही है कॉन्ग्रेट्स इंडिया, थैंक यू वेरी मच नुदरत, आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया, मेहरबानी. और उम्मीद करते हैं कि इसी तरह हमारे साथ रहेंगे. और लेकिन मैं आपसे ये कहना चाहती हूँ, आपसे बातें करके, नुदरत अली कह रही है मुझे कि लुकिंग नाइस टुडे, थैंक यू नुदरत, थैंक यू वेरी मच नुदरत. मैंने आपको पहले कभी शो में नहीं देखा, आप क्या नई नहीं आई है हमारे साथ? और अली असकर कह रहे हैं जी बिंदिया अल्हम्दुलिल्लाह आई डिड, ओ पूरे 9 दिन के लिए गया था मक्का और मदीना, क्या बात है. उम्मीद करती हूँ 9 दिन में एटलीस्ट एक दफा तो आपने मेरे लिए दुआ की होगी, की थी ना, जिस एक दफा हाँ कहने आई विल बी रियली हैप्पी. ठीक है चले, आपके लिए तो खुशी का और उसके साथ साथ मकाम है, क्योंकि आपने ना सिर्फ मक्का देखा 9 दिन, और 9 दिन आपने वो कहते हैं 9 दिन के अंदर अंदर आपने मदीना भी देखा. इट्स वेरी ब्यूटीफुल एक्सपीरियंस एक्चुअली टू गो देयर, एंड आई हैव बीन देयर एंड आई हैव एक्चुअली विटनेस दिस. और आई नॉर्मली से टू पीपल के आपको जो अगर अगर आपको हज करना हो तो यंग एज में करो, यू विल रियली एंजॉय इट, इट्स एन एडवेंचर, एक एडवेंचर है, बैक टू बैक एडवेंचर है वो. ठीक है इसी बात के साथ हम आपसे ये कहेंगे कि अपना ख्याल रखिएगा और दैट्स इट. लेकिन ज्यादा एक और मैसेज पढ़ती जाऊं, क्योंकि आप क्योंकि आप शोबिस के बारे में बातें कर रही थी तो मैंने सोचा ना सवाल पूछूं. ओके अच्छा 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 ठीक है, थैंक यू वेरी मच मोहम्मद शफकत, थैंक यू वेरी मच फॉर आस्किंग. ठीक है चले इसी बात के साथ मैं आपसे ये कहूंगी कि आप कभी खुशी कभी गम, तारा राम पम पम, और इसी तरह हमारा शो देखते रहिएगा, हमारा इंतजार कीजिएगा, क्योंकि हम आपके साथ मिलने का जरूर इंतजार करते हैं. और अगर हो सके तो लाइफ में जो आपसे बहुत प्यार करते हो ना बहुत ज्यादा, उनको फॉर ग्रांटेड मत लें, क्योंकि वो लोग, ऐसे लोग दोबारा नहीं मिलते आपको. ठीक है अली इसके कह रहे हैं एक दफा नहीं की, लेट मी जस्ट रीड दिस क्विकली, कह रहे हैं कि एक दफा नहीं की तो मैंने आपके लिए, और स्पेशल लोग तो हमेशा साथ होते हैं, और उसके साथ साथ स्पेशली रियाज जन्ना में बैठकर, ओ थैंक यू थैंक यू थैंक यू थैंक यू थैंक यू थैंक यू थैंक यू, और अल्लाह के आपकी दुआ कबूल भी हो जाए और जो जो मैंने सोचा है इंशाल्लाह लाइफ में हो भी जाए. थैंक यू वेरी मच आपके प्यार का और आपकी दुआओं का. उसके साथ हाँ आप कहते हैं हाँ आप पाकिस्तान आए फिर ड्रामे का सोचेंगे, ठीक है जरूर जरूर जरूर, मैं जरूर आऊंगी. और इतने ढेर सारे आपने हमें दिल भेजे हैं और ये दिल जो है ना ढेर सारे से होते जा रहे हैं, और राणा मैर फिर आ रहे हैं, चलो लेट्स सी व्हाट ही इज अबाउट टू से, इंशाल्लाह इंशाल्लाह. ओके और राणा मैर आप हो के फिर पहुंच गए हो, राणा मैर यू नो व्हाट, अच्छा इंशाल्लाह. चलो इस बार मेरी तरफ से आपको इजाजत, मुझे भी इजाजत, मैं रोटी शोटी खा ला हूँ जाके, टुकर शुकर खा ला, मगरब तो वक्त हो रहे थे. ठीक है ना राणा मैर जी, आपकी ये टुकी टुकी बातें जो है ना हमें बहुत आज डिस्टर्ब किया, या तो अपना आप क्या कहते हैं वाईफाई बदलवा ले, सही कर ले. हाँ मैंने स्टेज ड्रामे में एक्टिंग की है, दैट्स ट्रू, कैट क्वीन कैरी, यस बिंदिया ने स्टेज ड्रामे में एक्टिंग की है और राणा मैर भी था उसमें, मिशेई, और आई हैव सीन बिंदिया, आई हैव नॉट डन एनी टीवी शो, ओके आबाद रहे, थैंक यू वेरी मच. और लतीफ अंजुम कह रहे हैं हेलो, आप बहुत देर कर दी लतीफ आते आते क्योंकि अब हम जा रहे हैं. हाउ आर यू माय फ्रेंड, वी आर फाइन, होपफुली राणा साहब के ने नेट गरीब हो गया जी, बिल्कुल बिल्कुल गरीब हो गया, एंड आई कैन से दिस, या लतीफ अंजुम वी आर फाइन एंड होपफुली आप